सो आज मैं जा रहा हूँ कायरो प्रैक्टिस के लिए और आपको दिखाऊंगा कि एक दिन में क्या होता है कायरो प्रैक्टिस में। यहाँ से एमआरटी लूँगा, साइकिल पे जा रहा हूँ, दिखाता हूँ क्या होता है यहाँ पे। जा रहे हैं कोवन, वहाँ पे कायरो प्रैक्टिस सेशन है। बेसिकली पीठ दर्द के लिए है, बैक पेन एंड ऑल दिस स्टफ के लिए। 15-20 सेशन हो चुके हैं। तीन स्टॉप है यहाँ से। कोवन नॉर्मली साइकिल से जाता हूँ। एक स्टॉप एंड देन 2 स्टॉप ट्रेन से। जाने को तो आधा घंटा यहाँ से, साइकिल से भी जा सकता हूँ, पर बहुत ज़्यादा पसीना आ जाएगा। कभी जाऊँगा साइकिल से, दिखाऊंगा आपको भी कि यहाँ से वहाँ तक जाने का सफ़र क्या है। सो आज पब्लिक में खुद ही अकेले जा रहा हूँ, हेजिटेशन रिमूव करने के लिए। माइक से आवाज़ तो आ रही है, आई थिंक पीछे भी स्टेबल ही है। Let me park this. इंडोर मास्क है, सो मास्क लगाना पड़ेगा, कंपलसरी है मास्क लगाना इंडोर में। सो ओके,
कार्ड्स। जैसे कि मल्टीपल कार्ड्स थे इसमें। दो तीन कार्ड हैं इसके अंदर, तो वही इशू दे रहा था। ये माइक भी अजीब सा है, यहाँ पे अटक जा रहा है। देखना पड़ेगा कैसे रखूँ इसको। अटका पड़ा है क्या आइडिया। Don't know. 使用电动扶梯时，请手握扶手，谢谢。Apabila menggunakan tangga bergerak, harap pegang kepada susur tali. Terima kasih. ट्रेन आ गई है। ओके If you see any suspicious looking person or item, please inform our staff and press the emergency communication button. माइक चल नहीं रहा है। माइक नहीं चल रहा है। One more. Okay. सो कायरो प्रैक्टिस हो गया, जा रहा हूँ घर। पैकेज बेच रही थी मुझे वो $80 का पर सेशन। काफ़ी महंगा है तो काफ़ी अच्छा भी है सेशन। एडजस्ट करूँ, दिखाता हूँ आपको यहाँ का लोकल मार्केट। घर जा रहा हूँ वापस MRT से। MRT है, जा रहा हूँ वापस सेंकांग। कार्ड कहाँ है भैया? Where is my card? Shit. Okay, this one. आगे बस रह गया, ट्रेन आ गई है। तो जा रहा हूँ घर, हो गया है ऐसे। ओके, घर जा रहा हूँ अब मैं। ओके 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 हो गया कायरो प्रैक्टिस सेशन। घर वापस बांकॉक से सेंकांग ब्लॉक 201। होपफुली आवाज़ आ रही होगी, आ तो रही है आवाज़।
ओके दिस ये बस स्टॉप है। काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं बस के लिए, पर हमारे पास साइकिल है। Hopefully गिम्बल की मदद से शायद आई थिंक स्टेबल होगी इमेजेस सारी। आज डाल दूंगा इसको, देखता हूँ कैसे आएगा। काफ़ी शेकी है ये। काफ़ी शेकी है। And then I need to go to this side. काफ़ी शेकी है यहाँ से तो। ऑलमोस्ट पहुंच गया। ये है आई थिंक हॉल, कॉमन हॉल। यहाँ से फंक्शन भी होते हैं, बर्थडे पार्टीज़। आई थिंक मोस्टली यहाँ यूज़ होता है ये शोक सभा। काफ़ी अनस्टेबल है, माउंट लेना पड़ेगा इसका। अदरवाइज़ काफ़ी अनस्टेबल है ये, अगर मैं ऐसे चलाता हूँ तो। आई डोंट नो। भाई यहाँ पे बैडमिंटन खेलते हैं सब, काफ़ी लोग। मैंने कभी नहीं खेला। ज़ेब्रा क्रॉसिंग। फाइनली पहुंच गया घर पर। ओह बढ़िया, लिफ्ट भी सही है। ओह 13 प्लीज़। I'm not sure आवाज़ आ रही थी नहीं आ रही थी, पर होपफुली सब आ गया होगा सब कुछ। तो ये था कायरो प्रैक्टिस का सेशन। यहाँ से कोवन 3 स्टॉप पर है जहाँ पे मैं जाता हूँ। बेसिकली मैं बैक पेन के लिए है ये, जो कि एडजस्ट करते हैं आपकी पूरी स्पाइन एंड आपका नेक, एंड देन फिजियोथेरेपिस्ट। काफ़ी बुरी हालत हो गई थी मेरी 2 साल में, तो लेना पड़ा। काफ़ी महंगा था, तो बेटर है कि लेटर ऑन मेडिसिन खाने से अच्छा। तो यहीं पे ये ब्लॉग यहाँ पे कंक्लूड करता हूँ। अगर आपका ब्लॉग अच्छा लगा तो कम से कम लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, बाय।